यशवी आप क्या कर काटेगी तो नहीं ना? नहीं पक्का धर दोगी सखियो तेरे को। वो आप कितने अच्छे तरीके से खाती है। दोनों के हाथों की बदबू नहीं पसंद आई उन लोगों को। मुझे डस मत दियो रे। डसा तो नहीं इसमें? यशवी आप भी खिला दो, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होगा, मैं प्रॉमिस करता हूँ। नीचे से डालो, हाथ नीचे से। वो कैसे खड़ा है? वो कैसे देख रहा है? नीचे से, राम राम। यहाँ से डालो, यहाँ से डालो, यहाँ से। कुछ है तो नहीं। डरो, कुछ नहीं करेगी, डरो मत, हाथ अंदर करो। दवाई शब्द है। ये देखो, ओह पैकेट छीन के लेना। बाबा इसको मैंने खिलाया। सारी मत खिलाना, अभी ये मुंह को भी खिलाना। मेरा पैकेट ले गई। बड़ी खतरनाक है यार, ये मेरे हाथ से छीन कर ले गई। अरे ये तो वैसे ही खा गई। पेपर खा गई वो। मैं इनको एक को घर लेकर जाना चाहती हूँ। लकड़ियाँ खा रही? इनके कान कितने बड़े हैं? सॉरी। यशवी आप क्या कर रहे हो? दूसरी बार आपने दे दिया। ले जाती हैं। उसने बोला था कि होल्ड टाइट, नहीं तो ये छीन लेते हैं। और दे सकते हैं, और दे। इससे दूर रहे यार सच्चो। बस हो गया ना। काटेगी काटेगी पापा, काटेगी। फोन ना ले जाए, ठीक है? ये पड़ जाए। ये बहुत छोटी होती है। खिलाना नहीं नहीं, ये नहीं कुछ कहना। दो ये अपने अंडे पे ही बैठा है क्या? ये अपने एग पे बैठा है यशवी।
क्या? ये बैग। You okay with them? He's sleeping. Yeah. Here she go. वो क्यों तोड़ के आई है? ये श्री का है। रास्ते में क्या बीच में ही अटक गई वो? आ रही थी। जा। You have to wait your turn, though. No, you wait your turn, darling. Now you wait. Everybody waits. It takes. टाइम नहीं है, जा जल्दी। कड़कनाथ मुर्गा है क्या? कड़कनाथ मुर्गे। Okay, so what you usually going to use? One for you, one for you. राइट में टर्की है, बीच में बी फाउल है। थुक्कड़ है वो सच। अगर डसा डर गया। क्या कुछ भी नहीं है तेरे पास तो? अब अभी ज्यादा लग गई है। Closely related to the camel. इनकी आंखें कहाँ पर? मस्टर्ड सीफूड। हेलो
वो आ रही है, आपकी तरफ ही आ रही है। पुराने टाइम में ऐसे घर होते थे आयरलैंड में। अरे कपटी पार्टी करे सत्यम। ये एक पुराने स्टाइल के घर है आयरलैंड में। ओल्ड टाइम्स में इस तरह के घर हुआ करते थे आई बिलीव। व्हाट इज दिस? द वॉशिंग मशीन, सेविंग मशीन, वार्डरोब, टाइपराइटर। मैंने अंदर जाना है। पकड़ सकते हैं मेरे हाथ? नहीं ना, अरे इसके दांत देखें। उसको क्या हुआ है? वो देखना, वो देखना, वो देखना। अंदर आ जाओ। गिर गई। सक्षम इधर आजा चुपचाप। आपने सांस ना सीते खबर बोबी आना मत चुप में कोई बता नहीं सकता मेरे और ग्रास के अंदर का डिफरेंस। ये हरी रंग की बनकर आई हूँ मैं। ये रेस्ट करने के लिए जगह बनाई हुई है यहाँ पे। पापा जा